हम अल्मोड़ा लोधिया पहुंच चुके हैं। ये भी बाल मिठाई ले रहे हैं, भाई साहब मिठाई ले रहे हैं। भाई साहब मिठाई का रेट है सर? बाल मिठाई 300 है और चॉकलेट लड्डू पेड़े 320। 320। इनको 10 चॉकलेट दे दो। कौन सोया है कौन जगा है? तो मेरा लौंडा सोया। अरे जगह है जगह। बेटा हाय बोलो, स्माइल करो जरा, हाय बोलो हाय बोलो। अरे चल जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो, हाय तो कर दे। अरे यार क्या हुआ, ऐसे काम चलेगा ना। शाम का 3 बज चुके हैं, हम जो है ताकोला पहुंच चुके हैं और ठंडा भी हो रहा थोड़ा बहुत यहाँ पे की अपेक्षा। बाहर घूम नज़ारा ही देख लो क्या लग रहा है सुंदर। इधर से पानी बदलो। नवनीत, नवनीत उल्टी तो नहीं हो रही है?
अच्छा भावेश, तेरे को तो हाय तो बोल दे, आधा हाय तो बोल दे। लग नहीं रहा मेरे को, अभी एनर्जी नहीं रही, लग रहा है पेट में। दीक्षा मीटर डाउन, लग रहा है बैटरी डिस्चार्ज हो गई है। अभी और 1.5 घंटा कम से कम। ताकुला की खूबसूरती है जो बागेश्वर से कितना किलोमीटर फैला हुआ है, लगभग 30 किलोमीटर। यहाँ से बागेश्वर जिला शुरू हो गया है और अल्मोड़ा जिला समाप्त हो गया। ये अब हम बागेश्वर जिले में प्रवेश कर चुके हैं। वेलकम टू डिस्ट्रिक्ट बागेश्वर। दोस्तों फाइनली हम बागेश्वर पहुंच चुके हैं और पीछे अभी रोड बोर्ड वाले जहाँ खोल चुके हैं और फाइनली 2-3 लोग उल्टी भी कर चुके हैं इसमें से। अच्छी ठीक है ठीक है। और फिलहाल हम तो कुछ नहीं, मतलब मुझे तो नींद आ रही थी और भाई हमारी गाड़ी चला रहे हैं तो इंटर कर चुके हैं। देखो आगे कैसा है हमारे यहाँ की, ये बागेश्वर है, बिल्कुल ज़मीन पे है ये भी, हल्द्वानी तरह, और ठंडा बहुत हो रहा है। मैं टी शर्ट पहन गया और टाइम हो रहा है 4:23। ये है अभी मार्केट में एंट्री हो रही है, प्रॉपर हो ही नहीं है। गर्मी में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, सर्दियों में बहुत ज़्यादा ठंडा होता है। ये हल्द्वानी को कह रहा था, ऐसी कह रहा है यहाँ पे। इसका आकार जो कटोरे की तरह है, चारों ओर से पहाड़ है, बीच में ये बागेश्वर है खाई। ये शुरू हो रहा है, देखो ये नदी भी है, ये सरयू नदी है। रात में बहुत ठंड होती है, ठंडी हवा चलती है इस नदी से। पुल है बागेश्वर का, ये मार्केट वाले रोड है, इससे नीचे भी मार्केट है वैसे। ये इधर हो जाना। देखो अब पहुंच गए, गाड़ी से उतर के गाड़ी खड़ी कर दी हम लोगों ने। इन लोगों ने सारा बैग मुझे पकड़ा दिया। देखो ये और इनको देखो, ये खाली हाथ लाते हुए जा रहे हैं, लेकिन ठंडा भी हो रहा है। ये मज़ा आ रहा है कुल मिला के। वजन भी है तो भारी भी नहीं हो रहा, सही हो रहा है। ये पता नहीं कहाँ घुस गई है। ये अब जा रहे हैं। ये देखो, और ये देखो नज़दीक से, बड़ा मज़ा आ रहा है। एटो एटो माठू माठ लगा इधर अलग। यहाँ खुदान हो रहा है। क्या बन रहा है यहाँ पे? अच्छा ठीक है, बढ़िया। पहाड़ी रीति रिवाज के अनुसार ही मिलन होगा यहाँ पे। कुछ लोग ऐसे भी हैं यहाँ पे जो पूरे लाइफ में पहली बार आ रहे हैं, उनका मैं थोड़ा हूँ। ये जा रहे
ये एवरेस्ट है, ये आओ आओ जल्दी आओ। ये हमारी दीदी हैं जिनकी लड़की की शादी हो रही है।